नमस्कार दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। दोस्तों स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो है खांसी के बारे में। खांसी का क्या कारण है, खांसी क्यों हो जाती है, कब हो जाती है, मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। दोस्तों खांसी होने के कई कारण हैं। पहला कारण जो मुख्यतः है, जो मेन है, वो है जैसे बदलता हुआ मौसम। आपने देखा हुआ आती हुई सर्दी या फिर आती हुई गर्मी, इस मौसम में सबसे ज्यादा खांसी होने के चांस होते हैं। दूसरा कारण है आपका कि आप किसी चीज के एलर्जिक हैं। जैसे आपने ठंडा पानी पी लिया, आपको एकदम से खांसी हो जाती है, आप सूट नहीं करता है वो आपको। आपने आइसक्रीम खाई, उससे आपको खांसी हो गई। आपने तली भुनी चीजें कुछ खा ली, ऐसी कुछ चीजें खा ली, तो उससे भी आपको खांसी हो जाती है। तो कई कारण हो जाते हैं उसमें दोस्तों, ऐसी कोई बात नहीं कि केवल एक ही कारण है खांसी होने का। आप बारिश से आ रहे हैं, चलकर भीग गए हैं उसमें बारिश में, तो तब भी आपको खांसी हो सकती है, जुकाम हो सकता है। तो ये कई कारण से हो सकती है। फिर एक कारण ऐसा हो सकता है कि आपको लंबे समय से खांसी हो, जैसे कि साल के साल ही खांसी रहती हो। आप किसी चीज के एलर्जिक हो, धूल के, धुएं के, उसमें आपको साल के साल ही खांसी रहती है। आपको अस्थमा है, आपको ब्रोंकाइटिस है, या आपको टीबी है। इस तरह की खांसी के अगर शिकार है तो वो भी इस वीडियो को देखें, वो भी समझेंगे कैसे आपकी खांसी ठीक हो सकती है। दोस्तों वीडियो बहुत सारी हैं, आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे, आपको तरह तरह की वीडियो दिखाई दे जाएंगी। आप सर्च करेंगे, फिर उनका आप करके देखेंगे, लेकिन कोई लाभ उसमें आपको नहीं मिल पाता है। दोस्तों ये आपने नोट भी किया होगा। तो उन वीडियो को देखने का, चलाने का कोई फायदा तो होता नहीं है आपको। हाँ, आप एक मनोरंजन के रूप में आप उसे देख रहे हो यूट्यूब पे, तो कुछ कहना नहीं है उस चीज का। बाकी उससे कुछ लाभ होता है वो मुझे नहीं लगता है, क्योंकि अगर लाभ होता तो फिर आप डॉक्टरों के चक्कर ना लगाते दोस्तों। तो मैं एक ऐसा आयुर्वेदिक तरीका आपको बताने जा रहा हूँ, एक नहीं तीन चार तरीके हैं जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आप उन्हें अपनाएंगे तो जरूर आपकी खांसी को आराम होगा। चाहे वो ब्रोंकाइटिस हो, चाहे वो काली खांसी हो, चाहे वो बलगम वाली खांसी हो, खांसी किसी भी तरह की हो, लंबे समय से चलती हुई खांसी आ रही हो, अभी हाल फिलहाल में खांसी हुई हो, हफ्ते भर से खांसी हुई हो, खांसी किसी भी तरह की हो, खराश हो गले में, तो वो आप उससे कैसे बच सकते हैं वो मैं आपको अपनी इस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों। प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और आप चाहते हैं कि आपके पास सबसे पहले वीडियो पहुंचे तो प्लीज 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 बगल वाले घंटे को जोर से दबा दीजिएगा। एक मिनट एक मिनट एक मिनट दोस्तों, एक बात आपसे कहना भूल गया था। अगर आपको वीडियो पसंद आती है जो आने वाली है, तो आप इसे लाइक करना ना भूले, शेयर करना ना भूले। और अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आती है दोस्तों, फिर भी कर दीजिए लाइक। क्या हो गया, काले बटन को नीला कर दीजिएगा। और शेयर करना ना भूले, अपने व्हाट्सएप अकाउंट पर, अपने फेसबुक अकाउंट पर और ट्विटर पर बना रखा है, तो उस पर भी शेयर कर दीजिए यार। हिट लाइक अगर आपको पसंद आए। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। उपाय नंबर 1। दोस्तों सबसे पहले लेना है हमें 4 से 5 मुलेठी। फिर दूसरे नंबर पर जो चीज़ हमें चाहिएगी दोस्तों वो है पीपली। इसे पीपल भी बोला जाता है और इंग्लिश में इसे लॉन्ग पेपर भी कहते हैं। तीसरे नंबर पर हमें लेना होगा तेज पत्ता। अब इन तीनों चीज़ों को एक भगोने में लेकर उसमें ऊपर से 1 गिलास पानी डालना है। इस पानी को डालकर इसमें पकाएंगे जब तक कि 1 गिलास पानी आधा गिलास ना रह जाए। पकने वाला पानी काढ़े का रूप ले लेगा। इस काढ़े को सुबह शाम पीना है। इसका सेवन सुबह शाम करना है, जिससे बलगम वाली खांसी, सूखी खांसी और नज़ले में भी बहुत आराम मिलता है दोस्तों। उपाय नंबर 2। यहाँ पर हमें लेनी है काली मिर्च। हमें 20 काली मिर्च लेनी होंगी। दूसरे नंबर पर हमें लेना होगा शहद, केवल 1 चम्मच। और तीसरे नंबर पर जो हमें आवश्यकता होगी वो होगी अदरक की। अदरक को बारीक कस लेंगे और हमें 1 चम्मच बारीक कसा हुआ अदरक लेना है दोस्तों। अब हमें इन तीनों चीज़ों को मिलाकर या तो खरल में पीस लेना है या फिर सिलबट्टे पर पीस लेना है, जो कि आम घरों में आराम से मिल जाता है। अगर आपके पास नहीं है तो आप मिक्सर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पीसने के बाद यह एक चटनी का रूप ले लेगा। अब जो ये चटनी हमें मिली है, जितनी भी हमें मिल पाई है, उसे हमें कैसे सेवन करना है ये मैं आपको बताता हूँ। आपको ये चटनी 1 गिलास गर्म पानी के साथ खानी है। जितनी भी चटनी आपको प्राप्त हो पाई है इतनी मात्रा में, उसे आपको 1 गिलास गर्म पानी के साथ खा लेनी है दोस्तों। यह आपको सुबह और शाम दोनों वक्त करना है। इससे भी आपकी खांसी 3 से 4 दिन में ठीक हो जाएगी। उपाय नंबर 3। यहाँ पर हमें लेने हैं ब्रोंज़ के बर्तन यानी कांसे के बर्तन। दूसरे नंबर पर जो हमें चीज़ चाहिएगी वो है गाय का देसी घी। हमें गाय का ही घी लेना है, हमें और कोई घी नहीं लेना है। इसकी मात्रा है 200 ग्राम। हमें 200 ग्राम गाय का देसी घी लेना है। तीसरी चीज़ जो हमें चाहिए वो है अदरक। अदरक का हम रस निकाल लेंगे 200 ग्राम। 200 ग्राम ही अदरक का रस हमें चाहिएगा। अब मैं आगे की विधि बताऊंगा कि हमें इसे कैसे इस्तेमाल करना है। दोस्तों अब हम 2 बर्तन लेंगे ब्रोंज़ के यानी कांसे के। एक बर्तन में हमें गाय का घी डालना है और एक बर्तन में हमें अदरक का रस डालना है। दोस्तों दोनों बर्तनों को हमें गर्म करना है। इन्हें तब तक गर्म करना है हमें जब तक कि गाय के घी में और अदरक के रस में
उबाल ना आ जाए। गरम करने के बाद हमें मिश्रण को एक कांसे की थाली में ले लेना है। दोस्तों, हमें कांसे की थाली ही लेनी है, हमें किसी और बर्तन में इस मिश्रण को नहीं लेना है। ये बात आप ध्यान रखें। जब मिश्रण ठंडा हो जाए तो उसे कांच के बर्तन में स्टोर कर लेना है। हमें किसी और बर्तन में स्टोर नहीं करना है, केवल और केवल कांच के बर्तन में ही स्टोर करना है। अब इसके इस्तेमाल की विधि मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आपको गाय का 1 गिलास दूध लेना है। इस गाय के 1 गिलास दूध में आपको 1 चम्मच शहद मिला देना है और जो आपने मिश्रण बनाया है उस मिश्रण को भी इस दूध में मिला देना है। इस दूध का इस्तेमाल हमें रात को सोने से पहले करना है। हमें दिन में इसका इस्तेमाल नहीं करना है, हमें रात को ही एक बार इसका इस्तेमाल करना है, वो भी गाय के दूध के साथ। आप देखेंगे कि 15 से 20 दिन के अंदर ही जिन लोगों को अस्थमा की शिकायत है उन्हें बहुत ही फ़ायदा होना शुरू हो जाता है। उन्हें सांस फूलने की जो समस्या है उससे छुटकारा मिल जाता है। उपाय नंबर 4। इस उपाय में हमें फिटकरी का इस्तेमाल करना है। हम फिटकरी को बारीक पीस लेंगे, ग्राइंडर की मदद से या फिर खरल की मदद से। दूसरे नंबर पर जो चीज़ हमें चाहिए वो है हल्दी, घर में ही इस्तेमाल होने वाली साधारण हल्दी। अब हमें बारीक पिसी हुई फिटकरी को कढ़ाई में डालकर भूनना है, इसे ज़्यादा देर नहीं भूनना है। अब इस मिश्रण में से 3 चम्मच फिटकरी हमें निकाल लेनी है और उसमें आधा चम्मच हल्दी मिला लेनी है। मिश्रण को अच्छे से मिला लेंगे। अब इस मिश्रण में से 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम को हमें गर्म पानी के साथ सेवन करना है। गर्म पानी 1 गिलास ले लेंगे और उसके साथ 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम में इस्तेमाल में लाएंगे। दोस्तों, आपका अस्थमा कितना भी पुराना क्यों ना हो, कितना भी क्रिटिकल क्यों ना हो, उससे आपको 1 महीने के अंदर ही निजात मिल जाएगी। आप इसे लंबे समय तक भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको इसका कोई दुष्परिणाम नहीं होगा। आपको अस्थमा जैसी भयानक बीमारी से जीवन भर के लिए छुटकारा मिल जाएगा।